ठंडा खांसी के लिए ना ये एक इनहेलर बहुत इम्पोर्टेंट है और डॉक्टर इसको रेकमेंड कर रहे हैं। तो मैं जो एम्स का डॉक्टर को दिखाया था, एम्स भुवनेश्वर पे, तो डॉक्टर रेकमेंड किए थे कि टॉन्सिलाइटिस, ठंडा, कॉफ के लिए बार बार आपको जितना होगा ये जो इनहेलर यूज करना है और वेपर आपको लेना है। तो ये एक मीशो से हम लोग ख़रीदे हैं, काफ़ी सस्ता पड़ा 130 पर, और क्वालिटी मुझे तो अभी अच्छा लग रहा है। ऐसे करके ये एक दिया है और इसके अंदर एक हीटिंग एलिमेंट दिया है जो कि पानी को गर्म कर रहा है। इसके अंदर पानी है और ये व्लॉग से हम लोग इसको यूज कर सकते हैं इजीली। काफ़ी ज़्यादा वेपर ही दे रहा है, वेपर अच्छा दे रहा है, पर बहुत प्लास्टिक है तो थोड़ा मुझे लग रहा है कि मतलब स्मेल थोड़ा चेंज हो जा रहा है पानी का, थोड़ा खुशबू अच्छा नहीं लग रहा है। ऐसे भी कर सकते हैं। और ये एक पॉइंटर टाइप का है जो कि एक प्रेशर के साथ एयर आ रहा है। बढ़िया प्रोडक्ट है 134। तो ये घर पे एक रख सकते हैं, घर पे एक रखने से ये काफ़ी हेल्पफुल है। कभी भी ठंडा होगा तो ये डॉक्टर काफ़ी इसको रेकमेंड कर रहे हैं आजकल। विदाउट हमेशा मेडिसिन नहीं लेके वेपर काफ़ी हेल्पफुल है ठंडे के लिए, कॉफ के लिए स्पेशली। और ये फेस भी फेस क्या मॉइस्चराइज कर देता है ऐसे रखने से फेस को। और इसको टच नहीं करना है, काफ़ी गर्म हो जाता है ये, बॉडी काफ़ी गर्म हो गया है क्योंकि ये जो टॉप पोर्शन है इसी का अंदर हीटिंग एलिमेंट है और एक ट्यूब टाइप का अंदर गया है। ठीक है, तो वो पानी को कंटिन्यूसली गर्म करता है। तो इसको नहीं टच करके ये हैंडल पकड़ना है और ऐसे करके इनहेल करते रहना है। स्पेशली ठंडे के दिन में काफ़ी हेल्पफुल है। तो फिर मिलेंगे और एक वीडियो पे। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।